मैं हैरान था जब मुझे इस बर्ड के बारे में पता चला, क्योंकि यह पक्षी हवा में उड़ते पक्षियों का गर्दन काट देती है। यह पक्षी हवा को चीरती हुई 390 की स्पीड से उड़ सकती है। इससे इंस्पायर्ड एक रॉकेट भी बनाया गया है जो काफी मशहूर है। मैं तो इससे इंस्पायर अपने बच्चों का नाम रखूंगा। ऐसे कुछ ज्यादा नहीं हो गया? इसका नाम है पेरिग्रिन फैल्कन। दुनिया भर में इसकी 40 से भी अधिक प्रजातियां पाई जाती है। फैल्कन तेज गति और सटीकता के कारण जाना जाता है, जो इसे बाकी पक्षियों से अलग बनाता है। जहां आम पक्षी 50 से 60 की स्पीड से उड़ती है, वहीं से इसकी शुरुआत होती है। इसके हमले से किसी को कुछ समझ ही नहीं आता। उन्हें सिर्फ एक झटका महसूस होता है और फिर खेल खत्म। इसीलिए तो